बहुत समय पहले बनारस में एक बहुत धनी ब्राह्मण रहता था। उसने जीवन की क्षणभंगुरता को महसूस किया और संसार को त्याग कर अपनी पत्नी और बच्चों को छोड़कर हिमालय चला गया। वहां उसने वैरागी का जीवन अपनाया और एक सुंदर आश्रम बनाकर तपस्या करने लगा। एक दिन तपस्वी को जंगल में एक हाथी का छोटा बच्चा मिला जो अपनी मां से बिछड़ गया था। तपस्वी का हृदय करुणा से भर गया। वह उस बच्चे को अपने आश्रम में ले आया और उसे अपनी संतान की तरह पालने लगा। उसने प्यार से उसका नाम सोमदत्त रखा। हाथी का बच्चा सोमदत्त तपस्वी के स्नेह में बड़ा होता गया और एक विशाल हाथी बन गया। वह तपस्वी की हर संभव मदद करता था। वे दोनों एक दूसरे के प्रति गहरे स्नेह और लगाव से बंधे हुए थे। एक दिन सोमदत्त ने जंगल में अधिक भोजन कर लिया। इस कारण वह बीमार पड़ गया और शीघ्र ही उसकी मृत्यु हो गई। सोमदत्त की मृत्यु से तपस्वी को गहरा आघात लगा। वह हाथी के शव के पास जमीन पर गिर पड़ा और फूट फूट कर रोने लगा। वह चीख चीख कर विलाप कर रहा था, ओह मेरे प्यारे सोमदत्त, तुमने मुझे छोड़कर क्यों चले गए? अब मेरी देखभाल कौन करेगा? अब मुझे अकेला कौन सहारा देगा? वह इतने गहरे मोह अटैचमेंट में डूब चुका था कि अपने सन्यास के धर्म को भी भूल गया। उस समय बोधिसत्व देवों के राजा इंद्र के रूप में थे। उन्होंने देखा कि तपस्वी संसार त्यागने के बावजूद एक हाथी के प्रति मोह के कारण इतना दुखी हो रहा है। उन्होंने निश्चय किया कि वह वैरागी को ज्ञान देकर उसके दुख को दूर करेंगे। शक्र आकाश से नीचे उतरे और वैरागी के सामने प्रकट हुए। उन्होंने उसे डांटते हुए कहा, हे तपस्वी, तुम क्या कर रहे हो? तुमने अपनी पत्नी और अपने ही खून के बच्चों को निर्दयता से छोड़कर संन्यास लिया था, यह सोचकर कि वे संसार के दुख का कारण हैं। और अब तुम एक हाथी के बच्चे के लिए जमीन पर पड़े रो रहे हो? तुम्हारी यह मूर्खता कहाँ तक उचित है? शक्र ने वैरागी को जीवन के सत्य का उपदेश दिया। मृत्यु अटल है। संसार में हर उत्पन्न हुई चीज का अंत निश्चित है। अस्थायी वस्तुओं या प्राणियों से अत्यधिक लगाव ही दुख का मूल कारण है। शक्र के ज्ञानवर्धक उपदेश को सुनकर वैरागी की आंखें खुल गईं। उसे अपने कर्म पर शर्मिंदगी महसूस हुई। उसने सोमदत्त के प्रति अपना मोह त्याग दिया, अपने आंसू पोंछे और फिर से तपस्या में लीन हो गया। शक्र ने उसे अंतिम नमस्कार किया और स्वर्ग लौट गए। अत्यधिक लगाव, मोह